विलियम वर्ड्सवर्थ की एक नोबल पोइम को डिस्कस करेंगे। ऑड इंटीमेशंस ऑफ इमॉर्टली फॉर्म रिकलेक्शन ऑफ अर्ली चाइल्डहुड। ये जो पोइम है इसका कुछ पार्ट विलियम वर्ड्सवर्थ ने 1803 में लिखा था और कुछ पार्ट 1806 में लिखा था। ये बहुत लंबी पोइम है, इसलिए हम इसको दो पार्ट में करेंगे। पहला कुछ हाफ स्टांज़as पे मुश्तमिल होगा, उसके बाद दूसरा पार्ट आएगा। ह्यूमन सोल की इमोर्टैलिटी इसका मेन थीम है। जब इंसान बच्चा होता है, चाइल्ड होता है, तब नेचर की तमाम ग्लोरी उसके साथ होती है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है ये सब उससे दूर होता जाता है। ये मेन थीम है, तो अब इसको हम शुरू करते हैं। देर वॉज अ टाइम, एक वक्त था, वैन मीडो मतलब होता है चरागाह जहाँ पे भेड़ बकरियां वगैरह चरते हैं, ग्रोव दरख्तों का झुंड, एंड स्ट्रीम नदी नाले वगैरह, द अर्थ और जमीन एंड एवरी कॉमन साइट, और हर एक कॉमन चीज, हर एक कॉमन साइट, टू मी डिड सीम मुझे लगती थी, अपार्टमेंट होता है कपड़े पहनना, पोशाक वगैरह, इन सेलेस्टियल लाइट, कि एक वक्त था जब इन सब चीज़ों ने एक सेलेस्टियल लाइट को पहना हुआ था, अपने ऊपर हावी किया हुआ था। एक वक्त था, यहाँ पे राइटर अपने बचपन की बात कर रहा है कि बचपन में मुझे ऐसा लगता था कि इन सब चीज़ों ने सेलेस्टियल लाइट को अपने ऊपर पहना हुआ है। द ग्लोरी, ग्लोरी मतलब होता है खूबसूरती, एंड तारीफ भी कह लो, एंड द फ्रेशनेस ऑफ ड्रीम, के अपने ड्रीम की वो मुझे वो खूबसूरती लगती थी। इट इज़ नॉट नाउ, ये अब नहीं है। एट इज हैड बीन ऑफ योर मेरा तब पुराना ज़माना, बचपन की बात कर रहा है, ये मेरे पुराने ज़माने की बात है, लेकिन ये अब नहीं है। टर्न्स वेयर सो एवर आई मे, मैं जहाँ भी नज़र घुमाता हूँ, बाय नाइट और डे, दिन हो या रात, द थिंग्स विच आई हैव सीन, जो चीज़ें मुझे पहले लगती थी, आई नो नाउ कैन सी नो मोर, मुझे वो अब नहीं लगती। स्टैंजा में वो कहता है कि द रेनबो कम्स एंड गो, जो रेनबो यानी कि वो धनक, वो जो बारिश के बाद कोसों कज़ा बन जाती है ना, उसको रेनबो कहते हैं, वो आती है और जाती है। एंड लवली इज द रोज, और जो रोज है वो मुझे अभी लवली मतलब कि अच्छे लगते हैं। द मून डोथ विद डिलाइट, जहाँ पे ये द मून डोथ विद डिलाइट, डोथ मैंने होता है करना, डिलाइट मतलब खुशी, खुशी से नाचना, यहाँ पे ये द मून डोथ विद डिलाइट पर्सोनिफिकेशन है कि जो आसमान है वो भी खुशी से नाच रहा है, ठीक है, खुशी महसूस कर रहा है। लुक राउंड हर, उसके इर्द गिर्द, व्हेन द हेवंस आर ब्लर, तमाम जो के आसमान है वो बिल्कुल साफ शफाफ है। वाटर्स ऑन स्टारी नाइट आर ब्यूटीफुल एंड फेयर, जो सितारों पर आसमान की रिफ्लेक्शन है ना वो पानी पे पड़ती है और ये एक खूबसूरत मंजर पेश करते हैं। द सनशाइन इज द ग्लोरियस बर्थ, जब सूरज सुबह के वक्त तलू होता है ना तो वो एक दिन को एक नई बर्थ है, खुशी से भरी बर्थ, ग्लोरियस बर्थ देता है। येट आई नो, लेकिन अब मैं जानता हूँ, वेर एवर आई गो, मैं जहाँ भी जाता हूँ, दैट देयर हैड पास्ट अवे ग्लोरी फ्रॉम द अर्थ, कि वो जो सुबह का आगाज जो उसे अच्छा लगता था, जो पे उस जहाँ पे वो कहता था कि द ग्लोरी एंड द फ्रेशन ऑफ सो ड्रीम, ये मेरी ड्रीम की ताजगी है, ये सब कुछ वो महसूस कर रहा था अपने बचपन में। वो कहता है कि ये मुझे महसूस नहीं होती, मैं जहाँ भी चला जाऊँ ये सब मेरे पास से चला गया है। थर्ड स्टैंजा में राइटर कहता है, नाउ अब वाइल, जब द बर्ड्स देता सिंग आ जॉय सॉन्ग, जब ये जो परिंदे हैं वो भी खुशी से बड़ा सॉन्ग आ रहे हैं। एंड वाइल, और कुछ देर बाद, द यंग लैम्स, और नौजवान लैम्स मतलब मेमने बाउंड नाचते हैं, एंड टोबर साउंड के ऊपर जब मेमने यानी कि दुम्बे और भेड़ बकरियों के बच्चे जो होते हैं वो नाचते हैं, ये साउंड जो है, टू मी अलोन, मुझे अकेले में, देर केम द थॉट ऑफ ग्रीफ, ये मेरे अंदर एक सारो लाता है, मेरे अंदर गम लाता है। अ टाइमली अटेंस, और वक्त के साथ इसका एक्सप्रेशन, गिव द थॉट रिलीफ, ये जो अपने अपने ग्रीफ का जो मुझे एक्सप्रेशन है, जो मैं एक्सप्रेस करता हूँ, ये मुझे अपनी ओवर थिंकिंग से मुझे रिलीफ देता है। अ टाइमली एंड आई अगेन एम स्ट्रॉन्ग, और मैं दोबारा से स्ट्रॉन्ग हो जाता हूँ। द कैटरक्स होता है पानी का गिरना, बिलो देयर ट्रम्प्स मतलब होता है शहनाई, फ्रॉम द स्टीप ढलवान, वो खड़ी चट्टान से ऐसे बाहर निकलता है जैसे गिरता हुआ पानी। नो मोर शेल ग्रीफ ऑफ माइंड द सीजन रोंग, इसका मतलब है जो मेरा दुख है ना, जो मेरा ग्रीफ है, वो मौसम पे कुछ के साथ कुछ गलत नहीं करेगा, वो उस पर कुछ गलत इम्पैक्ट नहीं डालेगा। आई हेयर द इकोस मतलब गूंज, थ्रो द माउंटेन्स, थ्रोंग मतलब हजूम, झुंड, माउंटेन्स की झुंड की तरफ से वो कहता है मैं एक गूंज की आवाज सुनता हूँ। द विंड हवा, कम टू मी मेरी तरफ आती है, फ्रॉम द फील्ड्स ऑफ स्लीप, सोए हुए खेतों से, सोए हुए फील्ड से एक हवा मेरी तरफ आती है। एंड ऑल द अर्थ इज गे मतलब जहाँ पे है खुशी, हैप्पी, और तमाम की तमाम अर्थ जो है ज़मीन है वो खुश है। लैंड एंड सी गिव देमसेल्फ अप टू जॉलिटी, यहाँ पे ये लैंड एंड सी गिव देमसेल्फ अप टू जॉलिटी क्या है, पर्सोनिफिकेशन है। लैंड एंड सी गिव देमसेल्फ अप टू जॉलिटी, लैंड और सी जो होते हैं वो खुश होते हैं और अपने आप को खुशी देते हैं। एंड विद द हार्ट ऑफ मे डोथ एवरी बीस्ट कीप हॉलीडे, यहाँ पे वो कहता है कि जो बीस्ट मतलब होता है हैवान, कि तमाम के तमाम हैवान जो हैं वो खुश हैं, वो हॉलीडे मना रहे हैं। दो चाइल्ड ऑफ जॉय,
यहाँ पे वो जो राइटर है वो शेफर्ड बॉय से मुखातब है और उसे कहता है कि शेफर्ड बॉय खुश हो जाओ, शाउट राउंड मी, मेरे इर्द गिर्द चीखो, लेट मी हियर द शाउट्स, मुझे ये चीख सुनने दो। दो हैप्पी शेफर्ड बॉय, खुश हो जाओ और मुझे भी खुश होने दो। और इस स्टांजे का जो मेन थीम एंड टाइटल बनता है वो है हैप्पीनेस इज एवरीवेयर। फोर्थ स्टैंजा में राइटर कहता है ये ब्लेस्ड क्रीचर्स, ये तमाम ब्लेस्ड क्रीचर, यहाँ पे वो तमाम की तमाम क्रीचर से मुखातब है, मतलब जो पेड़ बकरियां, दरख्त, नदी नाले, ज़मीन, आसमान, तमाम यानी कि नेचर की जो चीज़ें हैं यहाँ पे उनसे मुखातब है कि ये ब्लेस्ड क्रीचर्स, तमाम के तमाम क्रीचर्स, आई हेयर द कॉल, मैं सुन सकता हूँ तुम्हारी आवाज़, ये टू मीट ईच अदर मेक आई सी, कि तुम एक दूसरे को किस तरह खुश रखते हो, किस तरह तुम लोग एक दूसरे से बात करते हो, ये तमाम चीज़ें मैं सुन सकता हूँ। द हेवंस लाव विद यू इन योर जुबली, और किस तरह जन्नत जो है वो तुम्हारे साथ, आसमान वगैरह तुम्हारे साथ किस तरह खुश होते हैं। माई हार्ट इज़ एट योर फेस्टिवल, मेरा दिल तुम्हारी खुशी में खुश है। माई हेड हैथ इट्स कोरोनल, कोरोनल मतलब होता है फूलों का हार, मतलब ताज वगैरह, तो मेरे सर पर फूलों का ताज है। द फुलनेस ऑफ योर ब्लिस, तुम्हारी खुशी में आई फील इट ऑल, मुझे महसूस होता है, मैं ये सब महसूस करता हूँ। ओ इवल डे इफ आई वर सोलन, अगर मैं दुखी रहूँ, सैड रहूँ, सोलन मतलब सैड रहना। वाइल अर्थ हर सेल्फ इज अडोर्निंग, मतलब मैं तो दुखी रहूँ लेकिन जब ये अर्थ है हर सेल्फ इज अडोर्निंग, और ये अडोर्निंग मतलब होता है सजाना, हर तरफ अपने आप को सजाती है दिस स्वीट में मॉर्निंग, और ये इस दिन को खूबसूरत बनाती है। एंड द चिल्ड्रन आर कलिंग, कलिंग मतलब चीखना, और बच्चे हर तरफ चीख रहे हैं, शोर मचा रहे हैं, ऑन एवरी साइड, हर तरफ। थाउजेंड वैलीज फार एंड वाइड, और ये हजारों वादियाँ जो फैली हुई हैं, लंबी फैली हुई हैं, फ्रेश फ्लावर्स, फ्रेश फूल, वाइल द सन शाइन वार्म, और जब गर्म सूरज उगता है। एंड द बेब लीव्स अपॉन हिज मदर आर्म, और जब बच्चा, छोटा बच्चा अपनी माँ की बाहों में छलांगे लगाता है, उछल कूद करता है। आई हेयर मैं सुन सकता हूँ, मैं सुन सकता हूँ, विद जॉय खुशी के साथ, आई हेयर मैं सुन सकता हूँ। बट देयर इज़ अ ट्री ऑफ मैनी वन, लेकिन जहाँ पे जो जो ट्री है वो मुझसे कहते हैं अ सिंगल फील्ड, और सिंगल फील्ड विच आई हैव लुक्ड अपॉन, मैं जहाँ भी देखता हूँ, बोथ ऑफ देम, वो दोनों स्पीक ऑफ समथिंग दैट इज़ गॉन, वो मुझसे कहते हैं कि कुछ मिसिंग है, कुछ जा चुका है। समथिंग इज़ मिसिंग, समथिंग इज़ गॉन। द पेंसी, पेंसी के फूलों की एक किस्म है, मतलब एक किस्म का फ्लावर है। एट माई फीट, मेरे पैरों के नीचे है। डो द सेम टेल रिपीट, वही बात दोहराता है, यानी कि समथिंग इज मिसिंग, समथिंग इज गॉन, ये बात को दोहराता है। वेदर इज फ्लेड द विजनरी ग्लीम, वेयर इज इट नाउ द ग्लोरी एंड ड्रीम, कि कहाँ है वो विजनरी ग्लीम, कहाँ है वो खुशी, कहाँ वो ताजगी, वो अब उसे क्यों नहीं महसूस होती, जो कि एक बच्चे की आंखों में होते हैं। और अब जब राइटर बड़ा हो चुका है तो वो तमाम चीज़ें महसूस नहीं करता, वो इन चीज़ों से दूर जा चुका है। स्टैंजा में राइटर वो बात करता है जिस बात को साइंस नहीं मानती, वो कहता है कि आवर बर्थ, हमारी जो पैदाइश है, इज बट अ स्लीप एंड फॉरगेटिंग, हमारी जो बर्थ है वो स्लीप की तरह है, जैसे हम स्लीप लेके भूल जाते हैं, इस तरह हम अपनी बर्थ के बाद भी भूल चुके हैं सब। द सोल, हमारी जो रूह है, दैट राइजेज विद अस, वो हमारे साथ बड़ी होती है। एंड लाइफ स्टार, और हमारी ज़िंदगी स्टार की तरह है। हैथ हैड एल्स एवरीवेयर इज सेटिंग एंड कम फ्रॉम अफेयर, इसमें वो राइटर कहता है कि जब हम पैदा होते हैं साथ ही हमारी ज़िंदगी ढलना शुरू हो जाती है, यानी कम होना शुरू हो जाती है। नॉट इन टायर फॉरगिवफुलनेस एंड नॉट इन अटर नेगलेक्टनेस, जब हम पैदा होते हैं तो सब कुछ भूल नहीं जाते, हम जानते नहीं हैं कि हमें किसी ने तख्लीक किया और वो मकसद क्या है, ये सब कुछ हम भूल जाते हैं। बट ट्रेलिंग एंड क्लाउड्स ऑफ ग्लोरी डू बिकम, हम अपनी पैदाइश के साथ साथ खुशी के बादल लाते हैं। फ्रॉम गॉड, गॉड की तरफ से, हु इज आवर होम, जो कि हमारा घर है। हेवन लाइज अबाउट अस इन आवर इन्फेंसी, इन्फेंसी होता है बचपन। शेयर्स ऑफ द प्रेजेंस हाउस बिगन टू क्लोज, हेवंस लाइट्स अबाउट अस इन आवर फंसी, जब हम पैदा होते हैं तो खुदा की ग्लोरी हमारे साथ ही होती है। शेयर्स ऑफ प्रेजेंस हाउस बिगन टू क्लोज अपॉन द ग्रोइंग बॉय, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो वो ग्लोरी की जो शेड्स हैं वो कम होती जाती हैं और पिक्चर की लताफत है वो दूर होती जाती है। बट ही बिहोल्ड्स द लाइट, और वो लाइट को पकड़े हुए है। एडवांस इट्स क्लोज, वो कहाँ से आती है। ही सीज इट इन हिज जॉय, और वो उसको महसूस करता है, उसको खुशी को महसूस करता है। द यूथ हु डेली फर्दर फ्रॉम द ईस्ट मस्ट ट्रेवल, और वो राइटर कहता है कि जो यूथ है ना वो डे बाई डे ईस्ट से दूर होती जाती है और नेचर से दूर हो जाती है। स्टिल नेचर प्रीस्ट, लेकिन वो कहता है कि वो स्टिल अभी तक नेचर का पादरी है, मतलब नेचर को जानता है, नेचर की तख्लीक, नेचर के बारे में सब कुछ, नेचर की असलियत को जानता है। And by the vision splendid on his way attended, at length the man perceive it die away and fade into the light of common day। यहाँ पे वो कहता है कि जो लाइट उसके साथ बचपन से आ रही है, जहाँ पे वो कह रहा था कि बट ही बिहोल्ड्स द लाइट एंड व्हेन इट क्लॉथ, के बच्चा जो होता है वो लाइट को पकड़ता है और वो देखता है कि कहाँ से आती है। यहाँ पे वो कह रहा है कि वो एट बाय द विजन ऑफ स्प्लेंडिड
ऑन हिज वे अटेंडेड एट द लेंथ द मैन परसाइव इट डाइज अवे, कि वो जो लाइट उसके साथ आ रही थी वो अब उसके साथ मध्यम पड़ गई है और वो मर गई है, मतलब कि उसकी असल जो थी रोशनी वगैरह वो ख़त्म हो गई है। एंड फीड इनटू द लाइट ऑफ कॉमन डे, और आजकल की कॉमन ज़िंदगी के अंदर, कॉमन लाइट के अंदर यानी डे लाइट के अंदर वो मर चुकी है, उसकी जो असल है वो ख़त्म हो चुकी है और वो दुनिया की रोशनी में मगन हो चुका है। और बचपन में जो उसको फितरत की जो रौनक महसूस होती थी, फितरत की जो खूबसूरती महसूस होती थी, वो अब ख़त्म हो चुकी है और टू डे लाइफ में वो भी इतना बिजी हो चुका है कि वो अब उससे महसूस नहीं होती।